कुछ कस्टमर कह रहा हमारा सुखाने वाला मोटर उसका टब घूम नहीं रहा। जब हमने चेक करा तो सच में घूम नहीं रहा था। पहले हमने चेक करा इसके मोटर को डायरेक्ट चला के वो चल गया। दूसरा हमने इसके टाइमर को चेक करा, वो भी काम कर रहा है, और लाइन वगैरह भी चेक कर ली हमने, तार कहीं से कटा हुआ ही नहीं है। और टाइमर को भी चेक कर लिया। यही प्रॉब्लम आते हैं, और कोई प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करके बताओ।